नमस्कार। अगर आपको भी बहुत ज़्यादा खांसी हो गई है और खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेती, जब देखो खांसी आती रहती है, या रात भर आप सो नहीं पाते बिकॉज़ खांसी के कारण, या बच्चों को खांसी हो गई है, वो इतनी ज़्यादा है कि बच्चे बेचारे खांस के परेशान हो गए हैं, तो आज मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा दूंगी जिसको यूज़ करने से आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपको कोई भी कॉफ़ सिरप्स वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनसे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होता है। आप ये होम रेमेडी को यूज़ करके आप अपनी खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। चाहे बच्चा है, चाहे बड़ा है, आप किसी को भी ये होम रेमेडी उस पर यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपने अपना ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब, शेयर विद योर फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे कि हम लोग को जो खांसी हो जाती है उसमें हम क्या चीज़ ऐसी यूज़ करें कि हमें कफ सिरप से बच जाएं और घर की ही चीज़ों से ठीक हो जाए। हमारी किचन में ना बहुत सारी ऐसी चीज़ें अवेलेबल है जो खांसी पे बहुत अच्छा काम करती है। सबसे पहले उनमें से पेपर, जो काली मिर्च होती है। काली मिर्च में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारी सांस की नलियों में जितना भी जमा हुआ कफ होता है ना, उसको पतला करके बाहर निकालने का काम करती है। तो फर्स्ट थिंग जो हम यूज़ करेंगे वो है काली मिर्च। दूसरा है काला नमक। काला नमक का क्या काम है, जितनी भी हमारी सांस की नलियां हैं ना, कई बार खांसी कर के ना वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, तो काला नमक लेने से ये उनको रिलैक्स करने का काम करता है, सांस की नलियों को। तो जिससे अगर आपको बहुत खांसी हो रही है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, आपको लग रहा है आपका चेस्ट बहुत कंजेस्टेड है, तो काला नमक इसमें बहुत ही अच्छा काम करेगा। थर्ड इम्पॉर्टेंट है अजवाइन। अजवाइन को हमको कैसे लेना है, अजवाइन को हम जब भी यूज़ करते हैं ना, जितना भी हमारे चेस्ट का कंजेशन है या हमको भारीपन लग रहा है कि सांस ले रहे हैं, बड़ी तकलीफ़ हो रही है, अजवाइन इसमें बहुत अच्छा काम करता है। चाहे ड्राई कफ हो या फिर वेट कफ हो, ये हर चीज़ में सूद करने का काम करती है। थर्ड इम्पॉर्टेंट चीज़ है हरी इलायची। हरी इलायची के जो दाने होते हैं ना, ब्लैक सीड्स, कार्डेमम, जैसे ग्रीन कार्डेमम बोलते हैं, वो लेना है हमको। ग्रीन कार्डेमम में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे जितना भी थ्रोट का इन्फेक्शन है या चेस्ट का कंजेशन है उसको रिलीज़ करती है। तो आपको हरी इलायची लेना है जिससे कि आपका चेस्ट का कंजेशन ठीक हो जाए। अनदर इम्पॉर्टेंट इज़ जिंजर। जिंजर में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है। कई बार क्या होता है कि हम लोग को ना खांसी ज़ुकाम के साथ बुखार भी होने लगता है, तो जिंजर उसमें भी काम करेगी। जितना भी आपका चेस्ट, आप बोलते हो जकड़न है चेस्ट में, या आपको खड़खड़ कर रही है छाती, या छोटे बच्चे उनको भी हो जाता है, तो इन सब केसेस में जिंजर बहुत ही अच्छा काम करती है। अब आपको इन चीज़ों को यूज़ कैसे करना है, इनको यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम क्या लेंगे, हम लेंगे गुड़। गुड़ को ना आपको एक कढ़ाई में लेकर के थोड़ा सा पानी डालिए और 4 चम्मच गुड़ डाल लीजिए। उसको आपको हल्का सा ना मेल्ट होने देना है, आपको उसे जलाना नहीं है, सिर्फ मेल्ट होने तक गर्म करना है। और ये जितनी भी पांचों चीज़ें मैंने बताई थी, काली मिर्च, अजवाइन, हरी इलायची के बीज लेंगे, जिंजर और ब्लैक सॉल्ट, इन चारों पांचों चीज़ों को आपने मिक्सी में ग्राइंड करके उस गुड़ के अंदर डाल देना है। फिर आपको हल्का सा हिला करके धीमी आंच पे ही इस गैस को बंद कर देना है। जब ये रेडी हो जाए, चाहे तो आप इसको लिक्विड फॉर्म में ही बॉटल में रख सकते हैं, या आप इसको एक पेपर पे ड्रॉप करके ना इनकी गोलियां बना सकते हैं, जैसे भी आपको कन्वीनियंट हो। आपको इस फॉर्मूले को सुबह और शाम 2 बार लेना है, लेकिन एक याद रखना है, इसको गर्म पानी के साथ लीजिए और इसके ऊपर कभी भी ठंडा पानी या कोई भी खट्टी चीज़, ठंडी चीज़ नहीं लेंगे। मॉर्निंग में आप कभी भी ले सकते हैं, रात को आप सिर्फ सोते समय लेंगे। दिन में भी अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा छिड़ जा रही है तो आप 2-3 बार भी इसको ले सकते हैं। इसकी क्वांटिटी कितनी लेंगे, आपको आधा चम्मच बड़ों के लिए, अगर बच्चा छोटा है 10 साल तक का है तो उसे 1/4 टीस्पून आप दे सकते हैं गर्म पानी के साथ। अगर बच्चा वैसे नहीं ले रहा है तो थोड़ा सा गर्म पानी में घोल करके उसे थोड़ा सा मीठा पानी बन जाएगा वो पिला दीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए कि इसको आप रेगुलर बेसिस पे लें। आप इसको 3 से 7 दिन लीजिए। अगर खांसी बहुत प्रोलॉन्ग्ड है कि आपको लग रहा है कि मेरे को महीनों से खांसी है, तो आप 20-21 दिन भी ले सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसको लेने से आपके अंदर के जितने भी इन्फेक्शंस हैं वो भी सब दूर हो जाएंगे और आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। आई होप यू ऑल लाइक माई वीडियोज़। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं
तो प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब, शेयर विद योर फ्रेंड्स। बाय।